हाय गाइस, आप लोगों ने हमेशा महसूस किया होगा कि जब ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो आप सबका एसी ठंडा करना बंद कर देता है। उसका बहुत सारे कारण होते हैं, जैसा कि बहुत से इश्यूज़ होते हैं इन्वर्टर एसी में या नॉर्मल एसी में। कंप्रेसर ख़राब हो सकता है या गैस नहीं है या पीसीबी इश्यूज़ होते हैं। बट आपको इन सब से पहले अपनी एसी सर्विस करानी चाहिए। सर्विस कराने के बाद देखिए आपका एसी काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अगर आपका एसी डस्ट होगा तो बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करेगा, सही से काम नहीं करेगा। तो आप अपने जो भी एसी की है, आप एसी की सर्विस कराएँ, उसके बाद आपका एसी प्रॉपर काम करने लगेगा। ऐसी जानकारी के प्राप्त करने के लिए जो लाइक एंड सब्सक्राइब करें, और ऐसी आपको जानकारी मैं देता रहूँगा अपने चैनल पे। थैंक यू।